नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रामकृष्ण मोहन। तो आप देख रहे हो टेकीराम। आप सबको बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसे कि देख रहे हो, मेरा हाथ में एक ओप्पो का A1s है, जो है 64 GB रोम और 4 GB रैम के साथ। और ये मैंने ऑफलाइन में लिया 19,000 रुपया में। तो आइए देखते हैं, इसका अनबॉक्सिंग करेंगे, देख लेते हैं पीछे क्या है। 16 मेगापिक्सल फ्रंट फेसिंग कैमरा दिया गया है। f2.0 एपेचर के साथ आता है ये, और स्क्रीन फ्लैश भी है इसके साथ। 4 GB 64 GB स्लिक मेटल बॉडी, ये गोल्ड कलर, साथ में वोएलटी सपोर्ट भी है। ये देखिए इसका प्राइस कोटेड इसमें, इस तरफ कुछ नहीं है। ओप्पो A1। चलो इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। जैसे कि हमने इसको पहले ही अनबॉक्सिंग कर लिया, तो आप लोगों को हम दिखाते हैं इसके अंदर क्या है, क्या मिल रहा है। बॉक्स के अंदर कंटेंट क्या क्या दिया गया है। ये देखिए ओप्पो A1s। ये देखिए फ़ोन बहुत ही खूबसूरत है, फुल मेटल बॉडी के साथ है ये। चलिए इसका फिजिकल ओवरव्यू दे देते हैं। इस तरफ है आपका पावर ऑन ऑफ बटन। ये है डुअल सिम, प्रॉपर डुअल सिम और माइक्रो SD कार्ड स्लॉट, जो कि 128 GB तक आप सपोर्ट कर सकते हैं, बढ़ा सकते हो आप। नीचे दिया गया है USB 2.0। ये है आपका स्पीकर, ये है माइक्रोफोन, ये 3.mm ऑडियो जैक। इस तरफ दिया गया है वॉल्यूम रॉकर, अप एंड डाउन। टॉप में सिर्फ नॉइस कैंसलिंग माइक्रोफोन दिया गया है। पीछे दिया गया आपका 13 मेगापिक्सल कैमरा LED प्लस ओप्पो लोगो। और ये सामने दिया गया है 16 मेगापिक्सल कैमरा। ये है ईयरफोन सेंसर और 5.5 इंची HD डिस्प्ले। और ये है फिंगरप्रिंट सेंसर, जो कि बहुत ही फास्ट है। और डिस्प्ले दोस्तों बहुत ही अच्छा डिस्प्ले है, 294 PPI के साथ आता है, लेकिन ओप्पो ने ट्विक्स किया है। और ये पिक्सल डेंसिटी आपको पता नहीं चलेगा कि फुल HD और HD। बहुत ही बढ़िया डिस्प्ले दिया गया है। चलिए इसको हम ऑन करके दिखाते हैं। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, डिस्प्ले बहुत ही बढ़िया है इसका। चलो इसको हम साइड करते हैं और कंटेंट क्या है वो दिखा देते हैं आपको। ये देखिए चार्जर है, जो कि 5 वोल्ट 2 एम्पियर के साथ आता है। और ये है आपका नॉर्मल ईयरफोन, USB 2.0 डाटा ट्रांसफ़र केबल। ठीक है दोस्तों, और इसमें आता है आपका सिम इजेक्टर टूल, और एक केस भी दिया गया है। केस भी लगा के आपको दिखा देते हैं कैसा दिखता है केस लगा के। ये देखिए, तो चलिए इसको देखते हैं क्या है। ये देखिए, फ़ोन बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही अच्छा फ़ोन है ये। ऑफलाइन के लिए ठीक है, लेकिन ऑनलाइन के लिए ठीक नहीं है। कैमरा इसका ज़बरदस्त है दोस्तों। ये देखिए इसका कैमरा। चलो इस कैमरा को हम, पीछे वाला कैमरा को हम देखते हैं। चलिए दोस्तों कैमरा को देखते हैं ऑन करके। ये देखिए, चलिए अभी आपको दिखाते हैं, इससे पिक्चर दिखाते हैं। ये देखें, पीछे का कैमरा भी बहुत बढ़िया है, जो कि सामने का कैमरा और भी बेहतर है। ये देखिए, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इसका मैं गेमिंग रिव्यू करूँगा, कैमरा रिव्यू, और इसका कंपैरिजन भी करूँगा। फुल रिव्यू आने वाला है। तो दोस्तों जो लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया,
वो सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बोलते रहिए जय हिंद, वंदे मातरम।